हेलो फ्रेंड जय जगन्नाथ। तो एपटे आपण मैंने देखिपे आमर चना मसाला बनिकी प्रस्तुत। तो एपटे रेडी हो पूरा या रेडी कर देछि बनैकी। आपण मैंने चना मसाला कहा घरे बनाती क्या पसंद मत कमेंट सेक्शन में निहाती जनइबे। थंडा तो प्रबल हो काश भी प्रबल बाहर से प्रबल कष्ट हो। तो चना मसाला गरम गरम खाइबा। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब निहाती करेंगे। रही जय जगन्नाथ।